क्या फरमाया आपने, क्या था? छोड़िए छोड़िए इन सब बातों, शायरी सुनिए, शायरी। अब मैं आपको जो शायरी सुनाता हूँ वो शायरी जो है उसका उन्वान है कयामत। कयामत। कयामत सुनना सुनना, तुम शायरी सुनना। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये मीर गालिब सौदा इन सबको भूल जाइए। सुनिए शायरी सुनिए, ये पोएट्री 2004 है। अर्ज किया है, तुम खो गई गजल हो गई। वाह, अच्छा मिसरा है। कहेगा नहीं किसी से, कहेगा नहीं। तुम खो गई गजल हो गई, तुम मिल गई बिगुल बज गया। जी, फिर से सुनो। तुम खो गई गजल हो गई, तुम खो गई गजल हो गई, तुम मिल गई बिगुल बज गया। ठीक है, आज तक उर्दू शायरी में बिगुल बजाने वाला मैं पहला शायर हूं जिसने शायरी में बिगुल दागा है, बिगुल बजाया। सुनिए, तुम खो गई गजल हो गई, तुम मिल गई बिगुल बज गया, बिगुल जो बजा तुम मुंडेरे पे बैठा चिड़ा उड़ गया। थॉट देखिए, थॉट आइडिया 2004, पोएट्री 2004। बिगुल जो बजा तो मुंडेरे पे बैठा चिड़ा उड़ गया, चिड़ा जो उड़ा तो चिड़ी गिर पड़ी। है चिड़ा जो उड़ा तो चिड़ी गिर पड़ी, ऑब्वियस। चिड़ा जो उड़ा तो चिड़ी गिर पड़ी, चिड़ी जो गिरी तो जहां गिर पड़ा। कैसी बात है? चिड़ी जो गिरी तो जहां गिर पड़ा, आसमां गिर पड़ा। गिरा आसमां तो दोबारा बिगुल बज गया, दोबारा बिगुल बज गया। ये आवाज क्या निकल जाती ये बिगुल की आवाज है, बिगुल की। ये सिर्फ पोएट्री 2004 में आ सकती है। दिस इज पोएट्री विद साउंड इफेक्ट। चला गया गालिब का जमाना, मीर का जमाना। गया आसमां तो दोबारा बिगुल बज गया, ये है शायरी पोएट्री 2004। समझे? कयामत के दिन बिगुल बजेगा बेटा, कयामत के दिन बिगुल बजेगा, बिगुल। इस नज्म का उन्वान था कयामत। कयामत। तुम खो गई गजल हो गई, तुम खो गई गजल हो गई, तुम मिल गए बिगुल बज गया, बिगुल बज गया। और क्या नाम, बिगुल जो बजा तो मुंडेरों पे बैठा चिड़ा गिर पड़ा। चिड़ा जो उड़ा चिड़ा उड़ा, चिड़ा जो उड़ा तो चिड़ी गिर पड़ी, और चिड़ी जो गिरी तो जहां गिर पड़ा, आसमां गिर पड़ा, आसमां गिरा, आसमां तो दोबारा बिगुल बज गया था। कैसी बात है? कयामत के दिन भी बिगुल बजेगा। बिगुल बजा मेरे ख्याल में आज बिगुल बजने वाला है। है, आज बजा दिया मैं, बिगुल बजा दिया। और कौन सा बिगुल बजाएगा? और कौन बजाएगा बिगुल? और कोई नहीं बजा सकता बिगुल, मैंने बजाया है। शायरी का बिगुल, मतलब शायरी में बिगुल मैंने बजाया। पोएट्री 2004। तुम खो गई मेरी नजर में खो गया तुम। गजल हो गई, हाँ, तुम मिल गई बिगुल बज गया। तुम मिल गई बिगुल बज गई, ऐसे नहीं, तुम मिल गई बिगुल बज गया, तुम मिल गई बिगुल बिगुल बज गई। बिगुल बज गया, बिगुल। तुम नहीं मैं- बजा सकते बिगुल। बिगुल जो बिगुल मैंने बजाया वो बिगुल तुम्हारे अच्छे नहीं बजा सकते। मैं थोड़ी देर इनसे मुख्तलिफ किस्म के बिगुल सुनता हूँ जब तक आप इश्तहार देखें। इंटरव्यू शुरू करने से पहले आपने मुझसे कहा था कि आपको जल्दी जाना है। बिल्कुल बिल्कुल, कहा था तो मैंने। आप बहुत जल्दी नहीं जा सकते। नहीं, वो बहुत जल्दी हो, पूरी बात कर जाएंगे। क्या करते हैं आप? हैं? क्या करते हैं? हमारा है पोल्ट्री फार्म। पोल्ट्री फार्म। पोल्ट्री फार्म है, लेकिन हमें असल में पोल्ट्री से भी बड़ा शगफ है। बहुत शगफ है हमें, पोल्ट्री से भी बहुत शगफ है, बहुत शगफ है। तो यहाँ के जो नए शायर हैं, अरे साहब, हमारी जो शायरी बड़ी अजीब शायरी है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर मेरी शायरी सुन के यहाँ के शायरों को अगर बर्ड फ्लू ना हो गया तो आप मेरा नाम बदल के चिकन सिद्दीकी रख दीजिएगा। शायरी का शौक कैसे पैदा हुआ? शायरी का शौक बाहर शायरी पढ़कर, बाहर शायरी ही बाहर पढ़ी और शौक हुआ। तो गैर ममालिक? नहीं, लोकल। अभी आपने कहा बाहर पढ़ के नहीं भाई, बाहर कहाँ से? बात ये बाहर का मैं बताता हूँ। देखिए, असल में हमारा ये था कि हमारे घर में एक छोटा एक कमरों का मकान था,
अम्मा बाबा जो है कमरे में से निकलते नहीं थे, तो हमें कैसे जगह मिलती बाहर घर में जाने की। तो मैंने तमाम सतूनों को जो है वो बाहर बैठ के पढ़ा, मैंने बाहर बैठ के मैंने तमाम सतूनों को पढ़ा। वहीं पढ़ के मुझे नफरत हो गई उनसे। तमाम सतूनों को मैंने पढ़ा। पड़ोसी के जो चूजे थे वो मुझे मूर्खा समझे, मुझे ऐसी अजी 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 अजीब कसम की फरमाइशें करने लगे। वह मुझे चूजों से मोहब्बत हो गई, चूजों से मोहब्बत हो गई। उन्हीं की मोहब्बत में मैंने जो है पोल्ट्री फार्म खोल दिया। क्या बात करूं मैं? देखिए आज असल में मैं आपको एक बात बताता हूँ कि आज मुकम्मल और जामे गुफ्तगू हो रहे हैं पोल्ट्री पे। वेरी गुड, बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है तुम्हारा, करो बात करो। क्या बात करूं? वही जो पोल्ट्री की बात हो रही थी। पोएट्री और पोल्ट्री में बहुत फर्क है। कोई फर्क नहीं है, इसमें सिर्फ अंडे का फर्क है। अंडे का क्या मतलब अंडे का फर्क है? अंडे का मतलब होता है जीरो। अरे भाई कोई फर्क नहीं है भाई। आजकल तो शायरी जो है बहुत तेजी से निकल रही है। ऐसा लग रहा है कि शायरों का सर के ऊपर जो है उल्टा बल्ब लगा दिया है, चूजों की तरह से धड़ाधड़ बहुत तेजी से शायरी निकल रही है। अरे मेरे भाई अंदर मकसूद, मैं आपको एक बात ये बताता हूँ कि शायरी में हिद्दत की नहीं जिद्दत की जरूरत होती है, जिद्दत की। अब देखिए मैं आपको जिद्दत सुनाता हूँ। पोएट्री 2004 देखिए, उसको कहते हैं। मेरी नई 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 पोएट्री सुना रहा हूँ, रोशनी उसका उन्वान है। रोशनी सुनिए, रोशनी। नाई जी मेरी टेंड करो। क्या? नाई जी एक रिक्वेस्ट है इसमें, देखिए देखिए एक रिक्वेस्ट है। नाई से रिक्वेस्ट कर रहा है, नाई जी मेरी टेंड करो, नाई जी मेरी टेंड करो, बालों के संध्यारे नगर को जल्दी से तुम पिंड करो, नाई जी तुम टेंड करो। कितने कितने रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट है। देखे क्या? दोबारा सुनिए। नहीं रिलैक्स हो गया ना, ये मेरी पोइट्री है रिलैक्स करने वाली। दोबारा बकें आप। क्या फरमाया आपने? दोबारा बके कहिए, हम आपकी जगह दोबारा कहिए। सुनिए, अर्ज किया नाई जी मेरी टेंड करो, नाई जी मेरी टेंड करो, बालों के संध्यारे नगर को जल्दी से तुम पिंड करो। नाई जी मेरी टेंड करो। हाँ बालों के, तुम्हारी नहीं, हाँ तुम्हारी नहीं, वो कह रहे हैं नाई, वो कह रहा है कि नाई जी मेरी टेंड करो, बालों के नाई जी मेरी टेंड करो, बालों के इस अंधियारे नगर को जल्दी से तुम पिंड करो। नाई जी मेरी टेंड, नाई जी मेरी टेंड करो। चंदिया पे सूरज चमकेगा तो घर में रोशनी भी होगी, चंदिया पे सूरज चमकेगा तो घर में रोशनी भी होगी। जब घर मेरा रोशन होगा तो देखूंगा इस घर में कितना अंधेरा है, इस घर में किसका बसेरा है, ये शाम है या सवेरा है, वो जायदा है या हुमेरा है। साउंड इफेक्ट्स? नहीं हुमेरा याद आ गई थी। अच्छा, ये वो जायदा है या हुमेरा है, नाई जी मेरी टेंड करो, बालों के संध्यारे नगर को जल्दी से तुम फेंड करो, नाई जी मेरी टेंड करो, और अपने दांत भी मांझा करो। है नाई क्या? जी, क्या नाई है ये पोल्ट्री 2004, नाई जी मेरी टेंड करो। ये क्या हुआ? ये क्या हो रहा है? टेंड हो रही है, टेंड पोल्ट्री में साउंड इफेक्ट 2004।